देख सकते हैं यहाँ हमारे दोस्त लोग के साथ क्या किया जा रहा है गाइस। देखिए ये हो गया ये। अरे जाए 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 एक बार तो जाए जवानी जवानी फिर ना आए। हेलो गाइज, गुड मॉर्निंग। मैं हूं दीपक और आप देख रहे हैं ब्लॉग बॉय दीपक। एक और न्यू सवेरे के साथ मैं आपका वेलकम करता हूं अपने एक ब्लॉग में। तो गाइज, इससे पहले वाले ब्लॉग में हम लोगों ने यहां तक नहीं पहुंचा था और ब्लॉग बहुत ज़्यादा लंबा हो गया था। तो फाइनली अभी हम लोग पहुंच गए हैं हरिद्वार, ठीक ना। तो हरिद्वार पहुंचे हुए, तो हरिद्वार में भी रुके हुए हैं और देख सकते हैं यहाँ हमारे दोस्त लोग के साथ क्या किया जा रहा है गाइस। देखिए ये हो गया ये। अरे गाइस, ये हो गया अभी यहाँ पे। गाइस, बहुत ज़्यादा मज़ा आया हम लोगों को इस जर्नी में। हम लोगों ने जो यहाँ से धनबाद से जो अभी इस जगह तक आए ना, बहुत ज़्यादा मज़ा आया। लेकिन एक प्रॉब्लम हुई क्या कि हम लोग का जो टिकट कैंसिल हो गया था ना गाइस, इसके लिए बहुत ज़्यादा दिक्कत का सामना करना पड़ा। कोई बात नहीं, होता है। तो अब हम लोग निकलने वाले हैं। अब हम लोग की ट्रेन यहाँ से निकलने वाली है ऋषिकेश के लिए। तो समथिंग 5 से 10 मिनट में यहाँ से निकलेगी। तो अब हम लोग ट्रेन पे बैठते हैं। तो ये आएगी दूसरी ब्लॉग में। पहला वाला ब्लॉग मैंने अपलोड कर दिया, आप लोग जाओ उसको देखो, ठीक ना। ब्लॉग बाय दीपक करके मेरा चैनल है। और गाइज, चैनल वीडियो अच्छा लगे तो प्लीज़ वीडियो को लाइक, कमेंट, शेयर एंड चैनल को सब्सक्राइब पक्का कीजिएगा और घंटा जरूर दबा दिएगा। तो फाइनली गाइस, अभी हम लोग यहाँ से ट्रेन निकलने वाला है। ऑलमोस्ट अभी 40 हो गए हैं, 8:40। तो यहाँ से ट्रेन निकलने वाली है। अब ये ट्रेन डायरेक्ट रुकेगी जाके ऋषिकेश में। और गाइस, हम लोग भी ऋषिकेश से फिर उसके बाद फिर सोनप्रयाग का रास्ता पे जाएंगे। तो तब तक के लिए देखते हैं और आपसे रास्ता में मिलते हैं क्या होता है। जाए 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 एक बार तो जाए जवानी जवानी फिर ना आए।
गाइस आप समझ चुके होंगे कि मैं कहाँ पे आ गया हूँ। तो फाइनली पहुँच चुके हम लोग ऋषिकेश। ये है यहाँ का स्टेशन। और गाइस यहाँ का जो लोकेशन है ना वो बॉम वाली फीलिंग ला रही है। इतनी खतरनाक लोकेशन है ना कि मैं आपको कुछ बोल भी नहीं सकता। इधर साइड में पहाड़, इधर पहाड़। गाइस ये जो है ना ये हिल स्टेशन के टाइप में बहुत ज़्यादा अति लेवल का गाइस अति लेवल जा हो रहा है। तो गाइस देखते हैं यहाँ पे फ़ोटो वोटो खिंचवाते हैं, फिर यहाँ से निकलेंगे बस स्टैंड पे और बस स्टैंड पे जाएंगे। उसके बाद फिर देखते हैं वहाँ से बस से निकलते हैं और फ्रेश फ्रेश हो जाएंगे। उसके बाद फिर दिन निकलते हैं। आप इधर का देख सकते हैं गाइस एक बार लोकेशन, बहुत अच्छा गाइस लोकेशन। Big thank you for being here. बहुत बहुत धन्यवाद।